बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पर्टुसिस या वूफिंग कफ बॉडी ढीला पर्टुसिस करता है, छोटे बच्चों में होता है और इसमें ड्राई कफ होती है, साइनोसिस होती है, साथ वॉमिटिंग आती है। एपिसोडिक कफ है, क्राउटी कफ है, लाउड मूव आती है। सिनेरियो में ये बताया होगा कि बच्चा कफ के दौरान साइनोज हो जाता है, जब साइनोज होता है वॉमिटिंग होती है, बीच में वो ठीक हो जाता है। तो आपका आंसर पर्टुसिस होना चाहिए या वूफिंग कफ होना चाहिए। बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो आपने इसको डायग्नोज इस तरह करना है। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, कफ है क्या है? कफ है, छोटा बच्चा है, साइनोसिस है, वॉमिटिंग है, एपिसोड्स आते हैं। आंसर मस्ट बी पर्टुसिस। थैंक यू।